दरअसल छींक आने का कारण जब हमारी नाक में सांस लेते वक्त कोई धूल का कण फंस जाता है तो हमारा दिमाग जो हमारी बॉडी के सभी पार्ट्स को कंट्रोल करता है वो फेफड़ों में अधिक हवा भरने का संदेश देता है और इस दौरान पलकें झपक जाती है। पलकें झपकने के लिए ट्राइजेमिनल नस जिम्मेदार होती है जो हमारे चेहरे की सभी नसों को कंट्रोल करती है। छींक आने पर मस्तिष्क हर तरह का अवरोध हटाने का निर्देश देता है जो कि ट्राइजेमिनल नस को भी मिलता है और इसी कारण से हमारी आंखें छींक आते वक्त बंद हो जाती है। तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। थैंक यू।